अगर आप स्ट्रेस से परेशान हो और आपको एंजाइटी हो रही है तो ये वीडियो आपके लिए है। आपने ये प्लांट देखा होगा जिसके इस तरीके के बीज होते हैं जिसको अपराजिता बोला जाता है। इसके ब्लू कलर के फ्लावर्स होते हैं, उसके साथ ही ये व्हाइट में भी अवेलेबल होता है। इसके ब्लू फ्लावर ये स्ट्रेस और एंजाइटी को कम करते हैं। उसके साथ ही आपके आंखों के लिए बहुत ज्यादा उपयुक्त है। आपका शरीर का दाह भी ये कम करते हैं। अगर आपको कभी भी बहुत स्ट्रेस और एंजाइटी होती है या फिर आपको प्रेशर फील होता है किसी भी एग्जाम को लेके, तो आप ब्लू फ्लावर्स को पानी में भिगो के अगर उसका रेगुलर सेवन करो वो पानी का, तो आपका स्ट्रेस और एंजाइटी नेचुरली कम हो सकती है। काइंडली फॉलो टू द अमृतवेला आयुर्वेदा।